बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अबू बकर रंजा और आप देख रहे हैं रंजा फूड किचन। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक हम सब को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ईद उल अज़हा करीब है। कुछ दोस्तों की फरमाइश थी कि स्वीट्स में कुछ बनाया जाए, इसलिए हम आज बना रहे हैं ईद स्पेशल लबे शीरीं। बहुत ही मज़ेदार बनती है। इसकी रेसिपी बहुत ही आसान है। वीडियो को लास्ट तक देखें और वीडियो शुरू होने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। तो बिना वक्त ज़ाय किए हम बढ़ते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। लबे शीरीं बनाने के लिए हमने लिया है 1 से 1.5 लीटर दूध, मुट्ठी भर हमने मिक्स फ्रूट कॉकटेल लिए हैं और 1 कप क्रीम ली है। गार्निशिंग के लिए हमने कुछ कटे हुए बादाम लिए हैं, कुछ पिस्ता लिया है। 3 से 4 टेबल स्पून हमने मैंगो कस्टर्ड लिया है और 1 कप सवैयाँ ली हैं। लबे शीरीं बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दूध डालेंगे। दूध गर्म होने के लिए हमने रख दिया है। 10 से 15 मिनट दूध गर्म होने देंगे। दूध हमारा बॉयल हो चुका है। अब हम इसमें सवैयाँ ऐड करेंगे। सवैयों को 5 से 10 मिनट के लिए पकने देंगे और जब अच्छी तरह पक जाएंगी फिर आगे की रेसिपी बताएंगे। सवैयाँ हमारी पक चुकी हैं। थोड़ा सा हमने दूध लिया है, उसमें कस्टर्ड मिक्स करेंगे। कस्टर्ड हमारा अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। कस्टर्ड अब हम दूध में डालेंगे और चम्मच को मुसलसल हिलाते रहेंगे। लबे शीरीं हमारी तैयार हो चुकी है। अब फ्लेम को ऑफ़ कर दें और इसको बाउल में डाल दें और ठंडी होने के लिए रख देते हैं। अब हम इसमें क्रीम शामिल करते हैं। क्रीम हमारी अच्छी तरह मिक्स हो चुकी है। अब हम इसमें मिक्स फ्रूट कॉकटेल डालते हैं। अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। फ्रूट कॉकटेल अच्छी तरह मिक्स हो चुके हैं। अब हम गार्निशिंग के लिए ऊपर बादाम और पिस्ता लगाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी लबे शीरीं बिल्कुल तैयार है और बहुत ही मज़ेदार बनी है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आज की रेसिपी बहुत ही अच्छी बनी है। आप भी घर में ज़रूर ट्राई करें और घर वालों के साथ मज़े से खाएं।